जो हम अंडा इधर से भेजते हैं मियाँ पोल्ट्री फार्म फैसलाबाद से, सबसे पहले उसकी छांटी करते हैं। जो बेस्ट अंडा होता है, अंडे का साइज़ अच्छा होता है, अच्छे ग्राम के अंदर होता है, वो हम अंडा जो कस्टमर को देते हैं। सबसे पहले छांटी हम ये देखें ना, अंडे की छांटी हो रही है इधर, और ये माशाल्लाह आप चेक कर सकते हैं। जो छोटा अंडा है उसे सेपरेट कर देते हैं, बड़े अंडे को भी सेपरेट कर देते हैं। और जो छोटा अंडा है वो कम रेट के अंदर सेल हो जाता है। जो बड़ा अंडा फुल साइज़ के अंदर, आपको पता है कस्टमर उसी के पैसे भरते हैं जो चीज़ अच्छी होती है। तो अगर आपके पास भी फुल साइज़ में अंडा होगा तो आपके जो क्लाइंट आपके पास आएंगे वो भी वही अंडा लेके जाएंगे और आपको पूरे पैसे देंगे। ये माशाल्लाह चेक कर लें, ज़बरदस्त किस्म का अंडा है, हर कलर के अंदर मुर्गी हमारे पास अवेलेबल है। गोल्डन मिश्री, अगर तो आपको मुर्गी चाहिए वो भी आपको मिल जाएगी। फुल 6 महीने की मुर्गी है, फुल साइज़ अंडा दे रही है, फुल प्रोडक्शन के ऊपर है। और माशाल्लाह ये चेक कर लें, ये अंडा जो है हमारा फैसलाबाद से दूसरे शहरों के अंदर जा रहा है। फैसलाबादों माल साडा अंडा 11,500 ਦੀ ਪੇਟੀ ਆ ਸਪੈਸ਼ਲ सेल आती ਜਿਹੜੇ ਦੋਸਤ ਕਾਰੋਬਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਜਾ ਰਹੇ ਆ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਆਂਡੇ ਦੀ ਵੈਰਾਈਟੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੌਜੂਦ ਆ। देसी ਆਂਡੇ ਦਾ अंडा ਸਾਈਜ਼ ਵਗੈਰਾ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੇਖੋ ਜੀ। एवरेज माशाल्लाह जी अंडे का साइज चेक करें, एवरेज वजन है, एवरेज वजन है इसका, एवरेज वेट है और माशाल्लाह देसी अंडा है। जिस किसी भाई ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ अंडा ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਸਕਦਾ। अगर आपकी मुर्गियां अंडा कम दे रही हैं या घरेलू मुर्गी जो अंडा बंद कर चुकी है, उसके लिए ये मैं जो ऊपर स्क्रीन के मेडिसिन शो करवा रहा हूँ, ये आप हमसे ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है, हम ये आपको दे देंगे। इसके अलावा मैं आपको मुर्गी भी चेक करवा देता हूँ। जिस मुर्गी का मैं आपको अंडा दिखा रहा हूँ उससे पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि जो अंडा हम दूसरे शहरों में भेजते हैं, एडवांस हम पेमेंट लेते हैं, लेकिन कौन सा मेथड यूज़ करते हैं जिस तरह हम अंडा भेजते हैं। इसके साथ साथ मैं आपको दिखा देता हूँ कि मुर्गी की पैकिंग भी साथ हो रही है, जिनके ऑनलाइन ऑर्डर बुक होते हैं हमारे पास। ये चेक कर लें मुर्गी, माशाल्लाह ये चेक करें, ये मुर्गियाँ जो है वो बंडल के अंदर पैक कर रहे हैं, ठीक है। ये जो मुर्गी है ये हमारी जा रही है अपना फैसलाबाद से दूसरे शहरों के अंदर, और अभी मैं आपको मुर्गी चेक करवाने वाला हूँ जो मुर्गी हम दूसरे शहरों में भेजते हैं, और जिस मुर्गी का ये मैं आपको अंडा चेक करवा रहा था। अक्सर औकात इस तरह होता है कि जो अंडा कलेक्ट किया जाता है उसके अंदर ये खराबी वगैरह आ जाती है। ये देखें छोटा अंडा जो स्टार्टर मुर्गी होती है, फ्रेश मुर्गी का ये अंडा होता है, स्टार्ट किया जिसने अभी नया, कुछ टूट जाते हैं, ठीक है। तो ये सारे के सारे अंडे जो हैं वो सेपरेट हो जाते हैं। हम सेपरेट कर लेते हैं, जो अच्छी चीज़ होती है वही हम अपना कस्टमर को देते हैं। अभी मैं आपको मुर्गी चेक करवा देता हूँ, आपने पहले भी देखी होगी। अगर किसी भाई को मुर्गी चाहिए, मुर्गी का कारोबार करना है, तो वो हमसे रब्ता कर सकता है। माशाल्लाह ये मुर्गी चेक कर लें, ये देखें, ये मुर्गी चेक करें। मुर्गी जो हमारे पास इस वक्त है बहुत अच्छी है, ज़बरदस्त है, और बिल्कुल जो है वो फ्रेश मुर्गी है, नई मुर्गी है, स्टार्टर है। ये चेक कर लें, ये चेक करें, माशाल्लाह चेक करें। हर बार की तरह मैं आपको दिखाता हूँ। अभी तो अंडा कलेक्ट हो गया, लेकिन फिर भी मुर्गियाँ जो लाइव अंडे दे रही हैं, मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये माशाल्लाह ये जो कॉर्नर के अंदर मुर्गियाँ पड़ी होती हैं सारी जो है ना अंडा ले कर रही हैं। ये चेक कर लें, ये अंडे कुछ टूटे भी हुए पड़े हुए हैं, चेक कर लें। ये अंडा उतारने के लिए इधर बैठी हुई हैं। और अगर आपको अंडा चाहिए तो आप हमसे ले सकते हैं, और मुर्गी चाहिए तो वो भी आप हमसे ले सकते हैं। माशाल्लाह चेक कर लें, ये गोल्डन मिश्री ब्रीड 6 माह की मुर्गी है, और अच्छा अंडा जो है वो ले कर रही है। माशाल्लाह चेक कर लें, ये देखें इधर भी अंडे पड़े हुए हैं। मुर्गियां जो हैं वो लाइव अंडे दे रही हैं, माशाल्लाह चेक कर लें। अभी इधर से अंडे उठा के लेके गए थे, दोबारा देखें इधर अंडे पड़े हुए हैं, माशाल्लाह चेक करें। यार मुर्गी की पर्सनैलिटी है ये, तो आपको मानना पड़ेगा। मुर्गी जो है अच्छा अंडा ले कर रही है। और जल्दी से यार, अगर आप नए हैं हमारी वीडियो के अंदर तो सब्सक्राइब कर दें। अगर आप हमसे आके इधर मुर्गी लेंगे तो हम आपको आपकी मर्ज़ी की देंगे। अगर आप हमें ऑर्डर करेंगे, आज हमारे पास ऑर्डर जो हैं वो अपने दूसरे भाइयों ने किए हुए हैं फैसलाबाद से, दूसरे शहरों से, तो उनके जो ऑर्डर हैं वो इधर से जा रहे हैं, डिस्पैच हो रहे हैं। मुर्गी की माशाल्लाह ये चेक कर लें, कलगी भी चेक कर लें, कलर भी चेक कर लें, फ्रेश मुर्गी है। आप कहीं भी चेक कर लें, इस तरह की मुर्गी नहीं आपको कोई भी दिखाएगा। हमारे फार्म पे जो कस्टमर आता है, हम कस्टमर नहीं, उसे क्लाइंट नहीं, बल्कि उसे गेस्ट अपना समझते हैं। जिस तरह की वो मुर्गी कहते हैं वैसे ही हम मुर्गी से बेचते हैं। इसी तरह बंदे का म्यार अच्छा होता है। अगर आपको ये मुर्गी चाहिए आप देख लें, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत मुर्गी है, ठीक है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के अंदर कुछ मैं प्रॉपर आपको चीज़ें दिखाऊँगा, और अल्लाह पाक खैर करेगा। बाकी सब्सक्राइब कर दें, ये बस एक डेमो समझ लें, यहाँ के चैनल की जो है वो डेली रूटीन के हवाले से जो भी वीडियो थी। इसके अलावा अगर नंबर नोट करने हैं तो ये मियाँ पोल्ट्री फार्म स्टाना रोड, चक नंबर 72 पे, ये हमारे इधर नंबर मेंशन है, ये चेक कर लें। और इसके अलावा भाई साहब मैं आपको दिखाता हूँ अभी अपना बकाया अंडा भी चेक करवा देता हूँ। अंडे का साइज़ जो आज ताज़ा अंडा उठाया वो भी चेक करवा देता हूँ। ये माशाल्लाह अंडा चेक कर लें,
ये सारा अंडा जो है सामने पड़ा हुआ है, ये आज का है। और ये भी अंडा चेक कर ले माशाल्लाह। अभी जो है फार्म के अंदर से अंडा मज़ीद कलेक्ट होना है।